गाइज वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो गाइज यहाँ पर देख सकते हो अपने पास ये वाला स्पीकर रिपेयर होने आया है। ठीक है, तो अभी चलिए इसको ऑन करके देखते हैं एक बार कि स्विच खराब होगी शायद। और चार्जिंग भी बढ़िया से हो रहा है, मैं आपको चार्ज करके दिखाता हूँ। तो देख सकते हो गाइज चार्ज हो रहा है, यहाँ पर रेड इंडिकेटर लाइट जल रही है। ठीक है, तो ये चार्ज तो हो रहा है लेकिन ये ऑन नहीं हो रहा है। तो अभी इसको खोल के मस्त क्लीन करके बाद में देखते हैं कि ये चालू होता है या फिर नहीं। गाइस मैंने इसको रिपेयर करके एकदम कंप्लीट कर दिया है गाइस। तो यहाँ पर देख सकते हो अभी ये चार्जिंग में है। ठीक है, लाल लाल लाइट जल रही है। ठीक है, तो अभी हम इसको टेस्ट करते हैं। तो चले गाइस हमको एनसीएस सॉन्ग प्ले करते हैं। ओके, तो यहाँ पर देख सकते हो गाइस फुल करता हूँ। ठीक है, सो इसमें ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं थी, सिर्फ इसमें बैटरी इशू था और बाकी तो सब कंप्लीट था। और स्पीकर का वायर टूटा हुआ था तो वो कनेक्शन कर दिया और मस्त न्यू जैसा कर दिया है। अभी प्रॉपर वर्क कर रहा है। तो कैसा लगा आज का वीडियो? अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पे नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करके जाना। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।